السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وفرجت عنا. اللهم لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. آمين يا رب العالمين. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. لیسن نمبر 38، نون و توقید انشاءاللہ ہم پڑھیں گے آج، اور دیٹ از بیسکلی نیو کانسیپٹ ہے، یہ ہم نے اس سے پہلے نہیں دیکھا، تو اس لیے ذرا تھوڑی سی زیادہ توجہ کی ضرورت ہے اس پہ. لیکن اس سے پہلے یہ تھوڑا سا ایک ریمیننگ پارٹ ہمارا تھا اب نارمل سینٹینس اسٹرکچر کا، تو اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. ابنارمل سینٹینس اسٹرکچر، ہم یہ جملہ فعلیہ کے اندر بات کر رہے ہیں اس کی، ٹھیک ہے. جملہ اسمیہ میں کیا کون سا ابنارمل سینٹینس اسٹرکچر سمجھا جائے گا؟ اینی ون کین ریمائنڈ می؟ جملہ اسمیہ میں ابنارمل سینٹینس اسٹرکچر کی کیا ارینجمنٹ ہوتی ہے، یا لیٹس سے کہ نارمل کی پہلے کیا ہوتی ہے؟ وٹ از دا نارمل سینٹینس اسٹرکچر ان جملہ اسمیہ؟ مبتدا خبر، مبتدا خبر، اینڈ دین ایگزیکٹلی. اور اب نارمل کیا ہو جائے گی؟ اس میں مبتدا آخری آ جاتا ہے، جو ہے وہ خبر پہلے بھی آ سکتی ہے، ایم بی ایف بھی مقدم بھی ہو سکتا ہے، اس طرح سے تھوڑا سا. Exactly. تو وہ آرڈر جو ہے وہ سوئچ ہو جائے گا، مبتدا لیٹر ہوگا. لیکن مبتدا لیٹر ایک نارمل سینٹینس اسٹرکچر میں بھی ہو جاتا ہے، وہ کیا سچویشن ہے؟ وہ یہ سچویشن ہے جب مبتدا نکرا ہوتا ہے. Exactly. ٹھیک ہے، اگر مبتدا نکرا ہے، اس پہ تنوین ہے، رائٹ، کوئی ال نہیں لگا ہوا، تو وہ نکرا کاؤنٹ ہوگا، رائٹ. اور اگر وہ لیٹر ہے تو وہ ایک نارمل سینٹینس اسٹرکچر ہے، رائٹ. اور اس صورت میں کیا ہوتا ہے، ایم بی کے جو ہے وہ پہلے ہوتا ہے اور مبتدا لیٹر ہوتا ہے، تو وہ نارمل اسٹرکچر، ہاں جی، مؤخر ہوتا ہے. اور لیکن ویسے نارمل اب نارمل سینٹینس اسٹرکچر کیا ہوگا کہ مبتدا ایون دو وہ معرفہ ہے، لیکن لیٹر ہے، ڈیلیڈ ہے، مؤخر ہے، رائٹ. تو اس کو ہم اب نارمل سینٹینس اسٹرکچر بولیں گے. تو اسی طرح سے جملہ فیلیا کے اندر بھی اب نارمل سینٹینس اسٹرکچر ہو سکتا ہے. جملہ فیلیا کے کیا کمپوننٹس ہیں نارمل سینٹینس اسٹرکچر کے، کیا آرڈر ہے؟ فیل، فائل اور مفعول، رائٹ. کتنے قسم کے مفعول ہیں؟ فائیو ڈفرنٹ مفعول ہیں، لیکن ایک اور بھی ہے، نمبر سکس بھی ہے ایک، وہ کیا ہے؟ مفعول حال. نہیں نہیں، وہ اس کے ساتھ شامل ہے، اس کو ملا کے پانچ ہیں، اور ایک چھٹی چیز بھی ہے، وہ کیا؟ مفعول ما سمتھنگ. ہاں وہ بھی ہے وہ، لیکن ہم نے نہیں پڑھا، جو ہم نے پڑھا میں اس کی بات کر رہی ہوں.
sometimes kya hota hai ke some afal are married with some preposition harfu jar ke sath, right? To wo us harfu jar ki wajah se wo jar majroor ki construction bana rahe hote hain, lekin actually wo kya hote hain? मफूल होते हैं वो, भूल गए हैं आप लोग. तो ये एक सिस्टम है. तो ये छह चीजें हैं उसके अंदर मफूल की जो उसमें आ जाती हैं. अच्छा, सिक्स वन दोबारा बताइएगा. कुछ अफाल जो हैं वो क्या हैं? दे आर मैरिड विद प्रेपोजिशन. वो उनके साथ प्रेपोजिशन आना ही आना है, उसके बगैर उनकी क्या कहते हैं मीनिंग जो है ना वो नहीं पूरा हो सकता, राइट? तो क्या होता है कि जब वो उसके साथ एक फेल है, राइट, जैसे जाला है, जाला लका, अल्लाह सुभान व तआला कहते हैं कि मैंने तुम्हारे लिए लकुम कर लो, राइट, तुम सब के लिए जमीन बनाई. तो अब इसमें अगर जालना है, राइट, जालना लकुमुल अर्द, अब ये लकुमुल अर्द अगर यहाँ पे लकुम ना होता, राइट, तो ये अर्द नहीं. अच्छा, उसके साथ डायरेक्ट उसकी एग्जांपल होनी चाहिए कोई. जैसे अब ये लाम है, राइट, अब ये लाम लेट से जाला नहीं है, हम किसी और जो वर्ड को देख रहे हैं, राइट, तो उसके साथ लाम या फी या बा, राइट, ये हर्फ जो है ना उसके साथ मस्ट आने हैं. अब जब वो उसके साथ अटैच होंगे ना इसम के साथ जो मफूल होना चाहिए था, तो वो उसको क्या कर देंगे, क्योंकि अब वो हर्फ जर के साथ अटैच है, मजरूर हो जाएगा, मजरूर कर देंगे, और हम उसको लेबल भी जार मजरूर का देंगे, लेकिन एक्चुअली वो क्या होगा, मफूल होगा. आई सी, थैंक यू, जज़ाकअल्लाह. Yeah, so this is the thing basically. इसकी example हमने पढ़ी थी उस वक्त मफूल वाले lesson को, अगर check करेंगे ना तो it's there. मुझे अभी example ज़हन में. अच्छा, तो अब इसी तरह से same abnormal sentence structure हम इसका जुमला फेलिया का देख रहे हैं. All the rules of abnormal sentence structure that apply to the madi also apply to the mudari and amar. ठीक है, तो मादी, मुदारिया और अमर, इन सब में अगर सेंटेंस स्ट्रक्चर हम देखेंगे कि थोड़ा सा स्विच अराउंड हुआ हुआ है, तो वो एक एबनॉर्मल सेंटेंस स्ट्रक्चर काउंट होगा. देयर इज हाउएवर वन स्ट्रक्चर इज पर्टिकुलर दैट अकर्स विद फेल मुदारिया एंड फेल अमर एंड डज नॉट अकर विद फेल मादी. अच्छा, व्हेन इट कम्स टू फेल मुदारिया एंड fail amr, it is possible to move the mafulun bihi before the fail even if the mafulun bihi is a pronoun. This is done through the use of placeholder iya. ab yahan pe humne ye example I think pehle bhi dekhi thi, iya ka naabudu. actually ye kya hona chahiye tha, naabudu ka, we will worship you. ye ek normal sentence structure hai, right? ना बुदू फेलुन मुदारियन फाइलुहु नहनु, और ये का क्या है, इसका मफूलुन भी ही है, राइट, और इसके साथ अटैच हो सकता था ये, लेकिन ये इसको आगे लाया गया है इस का को. क्यों? एक तो आउट ऑफ रिस्पेक्ट के अल्लाह का मेंशन जो है ना वो पहले हो और बंदे का बाद में हो, राइट, तो ये का जो है ये हु इज दिस का, अल्लाह सुबहान ताला, हम तो अल्लाह सुबहान ताला की मेंशनिंग पहले लाने के लिए और इसको एम्फसाइज करने के लिए कि ओनली योर. अब जब हम कहते हैं ना हम सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी आपकी इबादत करेंगे, राइट, तो वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ से आ रहा है, वो इया की वजह से नहीं आ रहा. कुछ लोग इया को कहते हैं कि इया का मतलब ओनली है, इया का मतलब ओनली नहीं है, इया तो सिर्फ प्लेस होल्डर है, ठीक है. तो ये क्यों हम कह रहे हैं कि वी विल वर्शिप ओनली यू, क्योंकि ये का जो मफूलुन भी ही है वो पहले आया, राइट, ये मफूलुन भी ही जो है वो होना तो नाबूदू के बाद होना चाहिए था, लेकिन उसको पहले लाया गया, उसकी वजह से हम कह रहे हैं कि वी विल वर्शिप यू अलोन.
ठीक है, तो ये इया जो है यहाँ पे एज ए प्लेस होल्डर काम कर रहा है, क्योंकि हमें पता है कि का सिर्फ जो अटैच प्रोनाउन का है या कोई भी अटैच प्रोनाउन है वो खुद से अकेले नहीं आ सकता, आ सकता है अकेले से पहले, तो उसको कुछ ना कुछ चाहिए ना अटैच होने के लिए, इसीलिए तो हम उसको अटैच प्रोनाउन कहते हैं। तो अब उसको अटैच करने के लिए किसी चीज के साथ यहाँ पे इया की प्लेस होल्डर या इया का की चेयर जो है ना इस्तेमाल की गई है। ठीक है, मेक सेंस? हेलो, यस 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 अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, तो इया का नाबुदु एंड सेम आइडिया व इया का, ठीक है, नस्ताइन, और सिर्फ आप ही से हम मदद मांगेंगे। अगेन सिर्फ और सिर्फ वो कहाँ से आ रहा है, क्योंकि ये दिस का मफूलुन बिही जो है वो बिफोर हैंड है, यहाँ पे नस्ताइनु का हो सकता था राइट, लेकिन वो नहीं हुआ, तो ये जो है दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ एबनॉर्मल सेंटेंस स्ट्रक्चर फॉर जुमला फेलिया। नस्ताइनु कहाँ से है, इस्ताना यस्ताइनु राइट, और कौन सी फैमिली बनेगी अगर हम इसको इस्ताना कहते हैं, और क्या रूट लेटर इसके क्या बन रहे हैं? आयन, वाव, नून और इस्तगफार है। एग्जैक्टली, ये एक्चुअली आयन वाव नून है, आवाना आवाना, और हम इसको आना, क्योंकि जब भी वो इस तरह की सिचुएशन हो कि वीक लेटर के ऊपर फतह है तो बेसिकली वो जो है ना अलिफ में चेंज हो जाता है राइट, तो इसको आना भी बोल सकते हैं। अब इस आना से जब अब इसको हम फैमिली टेन में लेके जाएंगे तो ये बन जाएगा इस्ताना, इस्ताना यस्ताइनु, और ये नस्ताइनु का हो सकता था जो कि नहीं हुआ, और ये एबनॉर्मल सेंटेंस स्ट्रक्चर है। ओके, नेक्स्ट, नहनु नर्जुकु हुम वैयाकुम। अब ये एक और एग्जांपल आ गई यहाँ पे कि इया एज ए प्लेस होल्डर यहाँ पे यूज किया गया। नहनु किस किस्म का सेंटेंस है ये? जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया, क्या कोई राब करेगा इसके? नहनु क्या है? मुब्तदा। क्यों क्यों मुब्तदा का लेबल दे रहे हैं हम इसको? मरफू, मरफू और क्या इंडिपेंडेंट प्रोनाउन मुब्तदा, मरफा भी है ना, मरफा है, दो क्राइटेरिया है उसके, दमीर है ना, सो मुनफसिल, दमीर मुनफसिल राइट, बेसिकली ये तो दमीर मुनफसिल है, इसी वजह से वो उसको हम कह रहे हैं कि वो मरफू है राइट, क्योंकि और दमीर मरफू, दमीर मुनफसिल हमेशा मुब्तदा का लेबल लेगा। ठीक है, तो नहनु मुब्तदा हो गया, और फिर बाकी चीज क्या है, व्हाट काइंड ऑफ सेंटेंस वी आर लुकिंग नेक्स्ट? खबर ढूंढ रहे हैं, खबर है, लेकिन किस किस्म का खबर की क्या है, ये कौन सा सेंटेंस है? जुमला फेलिया है। जुमला फेलिया, ठीक है, जुमला फेलिया कमिंग एज ए खबर ऑफ फी महली रफा, वेरी गुड, और फिर नर्जुकु हुम का वो खबर को फर्दर हमने वो करना, डाइसेक्ट करना, करें फेलन मुदारियन فاعله نحن very good هم مفعول به very good و حرف عطف ایا کا پھر سے ایا کم وہ پھر سے وہ چیئر بنا ہے کم کے لیے سو کم مبتدا سو کم مبتدا اے سوری مفعول به مفعول به ٹھیک ہے तो ये दो मफूल भी ही यहाँ पे हमें मिल रहे हैं। ठीक है,
दिस इज हाउ वी कैन डू इट. और देख रहे हैं कितना एम्फेसिस है इसमें. पहले नहनू में भी यानी नहनू है इटसेल्फ, फिर उसके बाद नरजुकू के अंदर भी नहनू है. राइट right? तो कैसे इसकी ट्रांसलेशन होगी? हम आपको उनको रिस्क अता करेंगे, इसको एम्फसाइज करें, क्योंकि दो दफा नहनू आया तो ये नॉर्मल तो नहीं है ना. कैसे इसको एम्फसाइज कर सकते हैं? हम ही तो हैं जो तुम सबको प्रोवाइड करते हैं. राइट फॉर देम, हम ही तो हैं जो उन्हें राइट और तुम सबको प्रोवाइड करते हैं, कर रहे हैं और करेंगे. राइट तो इसको यहाँ पे एम्फसाइज चाहिए. और जब एबनॉर्मल सेंटेंस स्ट्रक्चर होता है, जुमला इस्मिया में हो जुमला फेलिया में हो, तो क्या चार चीजें हमने याद रखनी है वहां पे? एक तो उसमें इख्तिसास होता है. व्हाट इज इख्तिसास? एम्फेसिस. एम्फेसिस होता है राइट. ओके और फिर क्या होता है? व्हाट एल्स? इश्तियाक. इश्तियाक क्या है? ये हमारे चचा इश्तियाक नहीं है लेकिन ये शौक से है. ठीक है, शौक यानी किसी को इंटरेस्टेड बनाना उसके अंदर. समटाइम्स आप देखेंगे कोई ऐसा क्वेश्चन इस तरीके से पोज किया गया कि वो आपको इंसाइट कर रहा है. राइट तो वो इश्तियाक उसमें आ जाता है. फिर ताजील. व्हाट इज ताजील? उजलत से है. राइट तो हेस्ट करना किसी चीज को. और तौकीद क्या है? एम्फसिस होगी या ताजील? ताजील. तो ये चार चीजें जो है वो हमने इसको याद रखना है. इख्तिसास, इश्तियाक, ताजील एंड तौकीद. एक क्वेश्चन है यहाँ पर जी, कि यहाँ पर इयाकुम जो आया है तो ये एबनॉर्मल सेंटेंस स्ट्रक्चर कराएगा या नॉर्मल? ये तो नॉर्मल ही है लेकिन एज ए प्लेस होल्डर की एग्जांपल यहाँ पे दी गई है कि किस तरह से वो इया एज ए प्लेस होल्डर आ जाता है. तो दिस इज नॉर्मल क्योंकि यहाँ पे वो मुकदम तो नहीं है लेकिन यहाँ पे ये सेंटेंस बाय इटसेल्फ जो है वो एम्फसाइज्ड है क्योंकि दो दफा नहनू यूज हुआ. जी जी. ओके मूविंग ऑन. अच्छा आज का जो हमारा लेसन है वो है नूनू तौकीद के ऊपर. नूनू तौकीद क्या है? कि अनदर स्ट्रक्चर दैट इज नॉट रेलिवेंट टू मादी. तो ये मादी में अकर नहीं होगा. नूनू तौकीद कहाँ पे अकर होगा? फिल मुदारिया में अकर होगा. ठीक है, फिल मुदारिया में. और नहीं इज द नून ऑफ एम्फेसिस नूनू तौकीद. तो ये दो फेल के अंदर इस्तेमाल हो जाएगा, मुदारिया के अंदर भी और फेल नहीं के अंदर भी. ठीक है, अमर और नहीं याद है ना. तो नहीं के अंदर भी ये नूनू तौकीद इस्तेमाल होगा या मुदारिया के अंदर इस्तेमाल होगा. दिस इज अ नून विच इज अटैच टू द एंड ऑफ फेल मुदारिया टू एम्फसाइज द एक्शन. ठीक है, और कहाँ पे आएगा ये? बिगेनिंग में नहीं, एंड पे. ठीक है, तो ये उस फेल मुदारिया के एंड पे आप एक एक्स्ट्रा नून देखेंगे जिसके ऊपर सम टाइम शद्दा होगा और सम टाइम जस्ट सुकून होगा. और वो बेसिकली एक एम्फसाइज्ड वे है उसको मुदारिया को एम्फसाइज करने का. एंड इट इज ऑफ्टन यानी वो उसके साथ आएगा. किसके साथ? लामु तौकीद के साथ आएगा. यानी एक एक्स्ट्रा लाम बिगेनिंग में होगा और नून जो है वो एंड पे होगा. ठीक है, सो दिस इज द एग्जांपल के ये फिल मुदारिया जो है वो मुअक्किद है, लाइक एम्फसाइज्ड है. नॉट दैट फेल दैट हैज नूनु तौकीद विल ऑलवेज ट्रांसलेट इन द फ्यूचर टेंस. ठीक है,
तो हमेशा उसकी ट्रांसलेशन क्या होगी, फ्यूचर में होगी. फेल मुतारिया मौकित, मौकित तौकीद से याद रखें, ठीक है. तो फेल मुतारिया मौकित प्रेजेंट टेंस एम्फेटिक. और अब इसमें टू लेवल्स हैं, ठीक है. फेल मुतारिया को जब हम मौकित करेंगे तो उसके लिए टू लेवल्स हैं. टू एड वन लेवल ऑफ एम्फेसिस टू फेल मुतारिया वन नून इज एडेड टू द एंड ऑफ द फेल, ठीक है. एक नून जो है वो ऐड किया जाएगा फेल मुतारिया के एंड पे, एंड दिस इज नोन एज नूनू तौकीद अल खफीफा, ठीक है. लाइट नून ऑफ एम्फेसिस इसको कहेंगे. अच्छा, नूनू खफीफा के साथ फेल मुतारिया की गर्दान इस तरह से नजर आएगी. और गुड थिंग इज के ये जो नूनू खफीफा जहाँ पे यूज होगा वो पूरा ऑल 14 प्रोनाउन के साथ इस्तेमाल नहीं होता, ठीक है. इसमें मुसन्ना नहीं होंगे और इसमें हमारी हुन्ना और अंतुन्ना नहीं होगी, ठीक है. इनके साथ ये नून जो है वो इस्तेमाल नहीं होगा. तो अगर हम लेते हैं फाला यफालू, राइट. सो यफालू के साथ आप हमने शुरू में ये एम्फसाइज लामू लाम ऑफ तौकीद लगा दिया उसके साथ, ठीक है. और फिर उसके बाद लास्ट में हमने एक एक्स्ट्रा नून उसके साथ ऐड कर दिया. तो ये होना जो चाहिए था फाला यफालू बनता है ना, यफालू होना चाहिए था, लेकिन ये यफालू नहीं है. क्या बना है, उसको फतहा रादा दे दिया और ये बन गया ला यफ अलना, ला यफ अलना. सो अब जो हमारे फाइव इन योर पॉकेट हैं उनको देखें. ला यफ अलना, ला यफ अलना, लतफ अलना, लतफ सॉरी ला यफ अलन, लतफ़अलन, लतफ़अलन. एंड इसको अगर आप अंती को देखेंगे तो क्या है, इस पे जो यहाँ पे हमने फतह दिया हुआ है ना लाम लेटर को, वो यहाँ पे कसरा ले लेगा और हम उसको याद रख सकते हैं इजीली के अंती पे उसके ता के नीचे कसरा है, तो इसीलिए हम उसके लाम लेटर को भी कसरा दे रहे हैं. लतफ़अलिन बन जाएगा. और बाकी जो अना है ला अफ आलन, ला नफ आलन, ठीक है. तो क्या जस्ट नोट करने की बात क्या है कि लाम के ऊपर जो लाम रूट लेटर है और थर्ड रूट लेटर आप कह लें कि जो भी हमारा थर्ड रूट लेटर होगा उसको हमने फतहा देने हैं, राइट. सिर्फ इसको अंती को छोड़ के सबको हम फतहा दे रहे हैं. और शुरू में हम एक एक्स्ट्रा लाम लगा रहे हैं और एंड पे एक नून ऐड कर रहे हैं विद सुकून. तो ये एक नून खफीफा की मिसाल है. और ये नून खफीफा क्या है, ये वन लेवल ऑफ एम्फेसिस है. और नून खफीफा मेरा ख्याल है कुरान पाक में ज्यादा नहीं इस्तेमाल हुआ, कोई एक या दो दफा इस्तेमाल हुआ है. लेकिन जो हम नेक्स्ट देखेंगे मोर एम्फसाइज्ड वर्जन ऑफ इट, वो ज्यादा इस्तेमाल हुआ है, वो बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है. तो इसलिए हमारा ज्यादा फोकस जो है वो उस पे होगा, ठीक है. अच्छा, अब यहाँ पे देखें अगर हम जमा वाले को, तो ये हुम में आपको क्या डिफरेंस नजर आ रहा है कि ये बन रहा है ला यफ आलून. यहाँ पे उसको दम्मा दिया है, तो ये दम्मा से हम उसको पहचानेंगे एक्चुअली. लास्ट जो फा आइन एंड लाम है ना हमारे थ्री रूट लेटर, तो हम लास्ट लेटर के रूट लेटर के हरिका से पहचानेंगे कि ये कौन सा सीगा है. ये क्या कहते हैं, सिंगुलर है या प्लूरल है. सिंगुलर होगा लाइक एग्जांपल हमारा ये हो गया हुआ, हो गया हिया, हो गया अंता, हो गया और अना और नाहनु. इवन दो दे आर नॉट, लेकिन आपको पता है कि अना और नाहनु बेसिकली फाइव इन योर पॉकेट में जब हम करते हैं तो हम वो सेम कैटेगरी में आते हैं. तो वहां पे हम इसको फतह दे रहे हैं. और जो प्लूरल वर्जन है
जो हमारा हुम और अंतुम है उसके अंदर वो फथा के बजाय दमा ले रहा है, दैट इज द डिफरेंस. और इसकी ट्रांसलेशन कैसे होगी, ला यफ़अलन. अब ये लाम इसको आप जरूर बाय जरूर भी कह सकते हैं, राइट. मस्ट यहाँ पे कोई यानी डाउट ही नहीं है कि ये काम नहीं होगा, ठीक है. ला यफ़अलन जरूर बाय जरूर ही विल डू इट. या जस्ट क्यों, अगर हम एक एम्फेसिस यहाँ पे कह रहे हैं तो जस्ट उसको हम वन रखेंगे, क्योंकि जब हम ला यफ़अलन ना जब उसका फुल वर्जन ऑफ एम्फसाइज होगा तब वो मेरा ख्याल जरूर बा जरूर बन जाएगा. अभी हम इसको जस्ट ला यफ़अलन लाइक देर इज नो डाउट के दैट विल हैपन, तो ये जरूर होगा, इस सेंस में इस्तेमाल होता है, ठीक है. तो अब इसको ले लेते हैं नासारा, यन शुरू बन जाता है. कोई ट्राई करेगा इसको, नासारा बन जाता है क्या, यन शुरू, और इसके साथ हमने नूनु खफीफा लगाने लायन सारन लायन सुरन लायन सुरन लातन तन सुरन लातन सुरन लातन सुरिन लातन सुरन लानन सुरन. Very good. और अब इसका प्लूरल वाला सीखा, लायन लायन सुरुन लातन सुरुन. Very good. और इसकी क्या ट्रांसलेशन कैसे हो जाएगी, लातन तन सुरुन की, लातन सुरुन it will be surely you antum karna surely you all will help. Help, very good. Surely you all will help. ठीक है, फिर इसी तरह से खारजा बन जाता है यखरुजु. कौन सा बाब बन रहा है ये खारजा यखरुजु? नासरा यंसुर. नासरा यंसुर, very good. तो खारजा यखरुजु को सेम कोई और ट्राई करेगा नूनो खफीफा के साथ? क्विकली, हेजिटेट नहीं करना होता, इस सामने लिखा ऐड करना है. या गो अहेड. ला यखरुजन ला तखरुजन ला तखरुजन ला अखरुजन ला नखरुजन. Very good, alhamdulillah. अभी तो है सब अच्छे. हम और अंतु. लायखरुजुन लातखरुजुन. Very good. Translation के करें किसी एक सीगा की. अलबत्ता वो जरूर निकलेंगे. Exactly. Yeah. Okay, next one है, माशाल्लाह रेशमा जज़ाकअल्लाह खैर फॉर शेयरिंग. ओके, यहसबु हसीबा यहसबु बन जाएगा, राइट? यस. इसको ट्राई, और क्या मतलब होता है हसीबा का? हिसाब लेना. हसीबा का मतलब होता है अज्यूम करना, थिंक करना. अज्यूम, ठीक है. ये हो जाएगा ला या सबन ला या सबन होगा तो फिर ला ता सबन हो जाएगा, ला ता सबन हो जाएगा, फिर आ सबन हो जाए, ला आप सबन हो जाएगा, फिर ला सबन, ला आ सबन, ला ना सबन, नह सबन. वेरी गुड. और इसका प्लूरल वर्जन ला
يحسبون لا يحسبون لا تحسبون تحسبون تو کلیئر کریں لا تحسبون ٹھیک ہے تحسبون یہ نون خفیفہ کے ساتھ ہو گیا اور کیا مثال ہو جائے گی لیٹس ٹرائی لا تحسبن ٹرانسلیشن کیا ہو جائے گی تحسبن وہ ضرور ازیوم کرے گی ایگزیکٹلی ویری ویری گڈ ٹھیک ہے تو یہ نونو خفیفہ ہے ٹھیک ہے اب دیکھ لیتے ہیں نونو ثقیلہ خفیفہ آپ کو پتہ ہے خفیفہ کا مطلب لائٹ ہوتا ہے اور ثقیلہ کا مطلب ہیوی ہوتا ہے رائٹ تو یہ فعل مضارع موکد ہم سیکھ رہے ہیں لیکن اس میں ٹو ڈفرینٹ لیول ہیں رائٹ ایک کو ہم کہہ رہے ہیں نونو خفیفہ اور دوسرے کو کہہ رہے ہیں نونو ثقیلہ اب نونو ثقیلہ جو ہے وہ موسٹلی قرآن پاک میں یوزڈ ہوا ہے بہت زیادہ یوز ہوا ہے اس لیے اس کی طرف ذرا تھوڑی سی زیادہ اٹینشن کی ضرورت ہے تو کیا ہے نونو ثقیلہ ٹو ایڈ ٹو لیولز آف ایمفسس ٹو فعل مضارع ٹو نون آر ایڈڈ اینڈ دس از نونو نونو توکید الثقیلہ دا ہیوی نون آف ایمفسس دا لائٹ نون آف ایمفسس اونلی اکر ٹوائس آواز نہیں آ رہی ٹیچر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ریپیٹ کیجیے گا میرے خیال ہے انٹرنیٹ کا شاید کوئی مسئلہ ہو السلام علیکم نو وائس جی وعلیکم السلام ہاں جی آواز نہیں آ رہی میں نے میسج کیا سادہ جی کو وہی آپ پلیز سب اپنی طرف سے تاؤز پڑھیں اللہ تعالیٰ اس مشکل وقت کو ختم کرے
जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आई एम बैक, आई डोंट नो ये कब जी आवाज आ गई अब ध्यान से। अच्छा स्क्रीन तो नहीं शेयर हो रही ना, एक सेकंड। नहीं जी अभी नहीं हो रही। होना शुरू हो गई अब। चलो हाँ जी, कहाँ पे थे हम? नूना सखीला शुरू किया था। हाँ जी अभी हम वो स्टार्ट कर, अभी वही स्टार्ट हुआ था। ठीक है। अच्छा तो टू लेवल के लिए हमें क्या करना है? हमें एक जो है वो नून ऐड करना है एट द एंड ऑफ द फेल, और उस नून को नून के ऊपर शद्दा होगा। जो नून खफीफा था हमारा उसके ऊपर क्या था, सिर्फ एक नून हमने ऐड किया था और वो सुकून के साथ था। लेकिन यहाँ पे हमें दो नून ऐड करने हैं। जब दो नून ऐड करने हैं, एक नून को ऑब्वियसली हम सुकून दे रहे हैं राइट, और दूसरे नून को अब कुछ तो प्रोनाउंस करना है ना, तो उसको अगर हम फतह दे रहे हैं तो दिस इज, जब इनको मर्ज करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, नून विद शद्दा बन जाएगा। ठीक है, तो ये हमें एक लाम ऐड करना है बिगेनिंग में और नून विद शद्दा ऐड करना है एट द एंड, और ये हमारा नूनू सकीला रेडी हो जाएगा किसी भी फेल के साथ, फेल मुदारिया के साथ बेसिकली। ठीक है, तो और वही रूल अप्लाई होगा हुआ हिया अंता अंती अना और नाहनू के साथ कि हम उनको उनका जो उन पे दम्मा होता था राइट, अब वो दम्मा जो है वो फतह में चेंज हो जाएगा। तो ये बन जाएगा ला यम सुरन्ना लतन सुरन्ना विदंता अंति लतन सुरिन्ना अना लन सुरन्ना एंड नाहनु बन जाएगा लनन सुरन्ना। अब इसके बाद ये तो हमारा क्या कहते हैं सिंगुलर वर्शन समझ लें हो गया। अब आ जाते हैं ड्यूल की तरफ। ड्यूल में क्या है कि ये थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है, क्या करना है हमने यहाँ पे, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे नून था राइट, यंसुरानी तनसुरानी ये इन सबके साथ नून है। अब अगर हम एक और नून भी ऐड कर रहे हैं तो टू मच नून हो जाएंगे और उनको प्रोनाउंस करना भी एक टास्क हो जाएगा राइट। तो इसलिए जो है ना इसको ये इस तरह से प्रोनाउंस होगा, हुमा बन जाएगा यंसुरानी। ठीक है, यंसुरानी। तो बेसिकली एक नून को हमने ड्रॉप किया और एक नून विद शद्दा बेसिकली यहाँ पे ऐड किया गया है राइट, और क्योंकि वो अलिफ है उसके साथ तो उसकी जो प्रोनाउंसिएशन होगी वो इस तरह से कुछ बन जाएगी। ठीक है, यंसुरानी तंसुरानी तंसुरानी अंतुमा तंसुरानी। सो आप देख रहे हैं अब कितने तंसुरानी बन गए हैं यहाँ पे, थ्री ऑफ देम राइट, हुमा का भी और दोनों मुजक्कर और मोनस अंतुमा वाले भी। तो अब इनको कैसे पहचानेंगे, क्या आंसर है? कॉन्टेक्स्ट। ठीक है, सो कॉन्टेक्स्ट विल हेल्प अस कि ये कौन से वाला है। ठीक है, तो ये हमारा हुमा वर्जन हो गया। अब आ जाते हैं प्लूरल की तरफ। प्लूरल में हमने खफीफा के अंदर भी क्या किया था कि प्लूरल को पहचानने के लिए उसको जो लाम लेटर है उसका या थर्ड रूट लेटर है उसको दम्मा दिया जा रहा है राइट। तो सेम यहाँ पे भी हमने वही करना है। तो ये बन जाएगा हुम बन जाएगा ला यंग सुरुन्ना। हुआ वर्जन क्या था, ला यंग सुरन्ना। ठीक है, अब सिर्फ फतह और दम्मा का डिफरेंस है तो उसको देख के हम बताएंगे कि ये हुआ वर्जन है या हुम वर्जन है। ठीक है, तो वी नीड टू पे अटेंशन टू इट। सो ला यंग सुरुन्ना और फिर उसका हुन्ना वर्जन हो जाएगा। अब ये हुन्ना वर्जन में ऑलरेडी नून था राइट, और वो नून क्योंकि नून निस्वा है राइट, वेरी इंपॉर्टेंट नून, उसको ड्रॉप भी नहीं किया जा सकता। तो अब बेसिकली यहाँ पे तीन नून इकट्ठे होने थे
लेकिन अब उनको कैसे उनके दरमियान वो डालें फर्क के हम उनको प्रोनाउंस कर सकें, तो उसके लिए बेसिकली वहां पे एक अलिफ लाया गया है, ठीक है। ये जो अलिफ नजर यहाँ पे आ रहा है, ये बेसिकली तीन नून को प्रोनाउंस करना मुश्किल है, तो उसके लिए अलिफ लाया गया ताकि उसको एटलीस्ट प्रोनाउंस तो कर लें। तो ये क्या बन जाएगा, लायन सुर नानी। और मुझे तो ये बड़ा इजी लग गया क्योंकि ये इट साउंड्स लाइक नानी, राइट। सो नानी ऑब्वियसली हुन्ना ही होगी ना, राइट। सो ये बन जाएगा लायन सुर नानी। और इसका जो है वो अंतुना वर्जन क्या हो जाएगा, लातन सुर नानी, ठीक है। लायन सुर नानी, लातन सुर नानी। तो ये हमारे हुन्ना और अंतुना हो गए, ठीक है। एनी क्वेश्चन? ठीक है, ठीक है ना, ओके। अब अंतुम पे आ जाते हैं। अंतुम पे क्या होगा, तन सुरुन्ना। हुम क्या था, यन सुरुन्ना था। अंतुम क्या होगा, तन सुरुन्ना हो जाएगा, सिंपल एंड इजी। आप इसके साथ लाम भी अगर लगा देंगे तो ये बन जाएगा ला तन सुरुन्ना। अब ये देखें कि कभी तो लाम उसके साथ लगा हुआ होगा, और मेरा ख्याल है कभी विदाउट लाम भी होता है, तो इसलिए दोनों चीजें हमें याद रखनी है, ठीक है। ला तन सुरुन्ना और जस्ट तन सुरुन्ना भी हो सकता है। हाँ जी, एनी क्वेश्चन सो फार? थोड़ा सा ये टंग ट्विस्टर होगा, लेकिन इतनी कोई वो क्या कहते हैं, वेरी टेक्निकल नहीं है, हम इजीली इसको रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, राइट। जस्ट बोलने में थोड़ा सा जो है ना वो टफ है, लेकिन उसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो ठीक हो जाएगा। अच्छा, अब जरा इसकी ट्रांसलेशन कौन करेगा, ला यन सुरुन्ना हुआ वर्जन, वो जरूर बाजरूर, डेफिनेटली नो डाउट अबाउट इट, जो भी आप इसमें एम्फसिस ऐड कर सकते हैं, जितना भी उसको कर ऐड करेंगे कि वो हेल्प करेगा, यानी कोई डाउट ही नहीं है कि वो हेल्प ना नहीं करेगा। आपको किसी पे इतना 100% ट्रस्ट है, बल्कि 200% ट्रस्ट है, राइट। और आप कह रहे हैं कि वो जरूर बाजरूर हेल्प करेगा, ठीक है। तो ये दिस इज हाउ इट करना। और अब एक नेक्स्ट हमारे हम अपना ये ले लेते हैं फेल, कफारा बन जाएगा युकफिरु, ठीक है। और क्या मतलब होता है कफारा युकफिरु, इनकार किया। हाँ जी, ये तकफीर इससे बनेगा ना, कफारा युकफिरु तकफीरुन। ये कौन सा कौन सी फैमिली है, अल्लामा फैमिली, ठीक है। सो कफारा युकफिरु तकफीर, हम जैसे लाइक किसी चीज को रिजेक्ट कर देना, और जो है ना वो हमारे अनफॉर्चुनेटली इंडिया पाकिस्तान में तो तकफीर का कॉन्सेप्ट आप देखते हैं ना, हर दूसरे को बंदे को काफिर बना देना, राइट। सो दिस इज द सो कफारा युकफिरु। तो अब इसको जरा करें नून सकीला इसके साथ लगाएं, क्या बनेगा ये पूरा पूरी कंजुगेशन 14 प्रोनाउंस की करें, 14 युकफिरु। हु इज रेडी, इसमें लाम भी लगेगा या सिर्फ नून सकीला से? लाम भी लगा लें। La yukafiranna, then la
तकफरना नहीं, देखें देखें ये जो हम यहाँ पे नासारा फैमिली है ना, ये डिफरेंट है क्योंकि ये फैमिली वन है. अब यहाँ पे जब हम कफारा यू कफी रुक रहे हैं, ये कौन सी फैमिली है? अल्लामा फैमिली है, और ये यू से स्टार्ट होती है, राइट? तो हमने वो चीजें भी तो जहन में रखनी है ना. और मिडल रूट लेटर पे कसरा है, तो उन चीजों को नहीं चेंज करना. हमने चेंज कहाँ करना है? सिर्फ यहाँ पे लास्ट रूट लेटर के पॉकेट करके कर लेते हैं तो ज्यादा बोलने में आसानी हो जाएगी. ला यो कफिरन्ना, ला तू कफिरन्ना, ला तू कफिरन्ना, ला वेरी गुड. और अंती को भी अंती अंती हो जाएगी. ला तू कफिरीना रिन्ना. नो, ला तू कफी रिन्ना रिन्ना या रिन्ना मतलब राइट. ला तू रिमेम्बर के ये अल्लामा फैमिली है और इसके मिडिल रूट कसरा हमें चाहिए. ला तू कफी रिन्ना. यस, ला तू कफी रिन्ना रिन्ना. ठीक है, इसके बाद ये, हाँ जी, अब ड्यूल पे आ जाएं. अब ड्यूल पर होगा ला यो कफरानी. ला यो कफरानी, ला तो कफरानी, ला तो कफरानी. ओके, श्रद्धा को थोड़ा सा क्लियर कर लें. ला तो कफरानी, ठीक है, श्रद्धा थोड़ा सा क्लियर होना. ला तो कफरानी, ला तो कफरानी, ला तो कफरानी. वेरी गुड. और आप इस पे आ रहे हैं प्लूरल वर्जन पे. ला युकफिरुन्ना, ला युकफिरुन्ना, ला तकफिरुन्ना. ये हुम और अंतम हो जाएगा. हाँ जी, सो ला तू कफिरुन्ना, सॉरी ला युकफिरुन्ना हुम हो गया और अंतम हो जाएगा ला तू कफिरुन्ना रुन्ना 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 फिर रुन्ना रुन्ना या दम्मा आएगा ना लास्ट लेटर पर. ठीक है, अब आ जाए हुन्ना और अंतुन पे. ओके, हुन्ना होगा ला युकफिरुन्ना. नहीं नहीं, अब यहाँ पे क्या है, मिडल रूट, सॉरी लास्ट रूट लेटर क्या है इसका? नून स्वाद एंड रा, राइट? लास्ट रूट लेटर पे आप देख रही हैं क्या है, उस पे सुकून है बेसिकली. सुकून है. ला युकफिर नानी. यस, ला युकफिर नानी. और फिर हो जाएगा ला तुकफिर नानी. एग्जैक्टली, ला तुकफिर नानी. याद आ जाते हैं तो बोलते हुए. It's hard to say, but nani is good. I think it's good to remember nani. अच्छा, अब इसकी ट्रांसलेशन करें. ला तो कफिर नानी की क्या ट्रांसलेशन होगी? वो सब उन सब औरतों ने कुफर किया, और डिसबिलीव किया. प्रेजेंट टेंस में होगा. नहीं नहीं, जरूर जरूर. उन सब औरतों ने जरूर भी जरूर इनकार किया और डिसबिलीव किया. करेंगी करें जो, हाँ वो है ना, मदारे है ना, तो करेंगी करती नहीं, है. नहीं, ये जो हुन्ना, अब यही तो हम गीला की वो देख रहे हैं कि ये ऑलवेज फ्यूचर में इसकी ट्रांसलेशन होगी. और फ्यूचर करेंगी. ओके ओके, सो जब इसके साथ नोनू सकीला लग जाएगा तो फिर आप प्रेजेंट टेंस यानी प्रेजेंट में उसकी ट्रांसलेशन नहीं करेंगे बल्कि फ्यूचर में करेंगे. वो सब औरतें जरूर जरूर डिसबिलीव करेंगी. इनकार, एग्जैक्टली, इनकार करेंगी, बिलीव करेंगी, छुपाएंगी, क्योंकि काफरा छुपाने के मीनिंग में भी आता है. ओके, आई ट्राइड.
अल्हम्दुलिल्लाह, यू डिड अ गुड जॉब. ओके, फिर उसके बाद नेक्स्ट हम ले लेते हैं ज़हाबा. ज़हाबा यज़हबू बन जाता है, राइट? टीचर मैं करूं, टीचर मैं करूं, या गो अहेड. या ज़हाबा क्या मतलब है? ज़हाबा यज़हबू, ज़हाबा का मतलब है जाना. वो गया. फतह, फतह फैमिली है, फतह यफ्तहु. ज़हाबा यज़हबू, यज़हबू, वेरी गुड जी. होवा यज़हबन्ना, हुमा यज़हबानी. ला नहीं लगा रही मैं, खाली नून तकीला लगा रही हूँ. आप कहते हैं ला भी लगा देती. ला यज़हबन्ना, ला यज़हबा जी, अच्छी प्रैक्टिस रहेगी, लाम भी लगा लें साथ में. जी जी जी. ला यज़हबन्ना, हुमा यज़हबानी, हुम यज़हबुन्ना. ला तज़हबन्ना, हुमा तज़हबानी, हुन्ना यज़हबानी. नानी आ गई यहाँ. यज़हबनानी, यज़हबानी, यज़हबानी. नो, यज़हा, ला यज़हबानी. नो, नो, बानी. नो नो, देखें जरा, रुक जाएं एक मिनट के लिए. टेक अ डीप ब्रेथ. अब इसको देखें जरा क्या है. ला यन सुनानी. क्या हो रहा है कि आपने उसके जो लास्ट रूट लेटर है उसको सुकून देना है जी. तो अब उसको दें ला यज हब नानी. अच्छा, ला यज, ला यज, हाँ, हब, यज हब नानी. Exactly. La yadhab nani. Ji ji ji. Ab anta mein la tazhabanna. Antuma mein la tazhabani. Bana bani. Antum tazhabunna. La tazhabunna. Anti mein la tazhabinna. Exactly, yeah. La tazhabinna. Antuma mai tazhabani. Antuma mai tazhabanani. Tazhabanani. Dobara aap mix kar rahi hain. Tazhab. Unna ka yazhabnani. Antuna mai tazhabnani. Exactly. ठीक है, सो अंतुना हो जाएगा लतज हब नानी. आना में आ जाएगा अजहा बन्ना, और नानो में आ जाएगा नजहा, ला नजहा, नजहा बन्ना. जी ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह. उसका ये हो गया, वो जरूर जरूर वो लाजमन जाएगा हो हमें. एग्जैक्टली, वेरी गुड, वेरी गुड, माशाल्लाह. नहीं, वो प्रैक्टिस होगी, ये है ही, थोड़ा सा टंग ट्विस्टर है, तो थोड़ा सा काम करने की जरूरत है इस पे. अच्छा, अब काला बन जाता है यकूलू. ये थोड़ा सा और ज्यादा ट्रिकी हो जाएगा. इसको लास्ट के लिए छोड़ देते हैं. नेक्स्ट वन खाराजा, बल्कि ये अखराजा युखरीजू है. ये असलामा फैमिली है, ठीक है. अखराजा युखरीजू. अब युखरीजू को ट्राई करें इसके साथ. उस्ताद मैं ट्राई करूं? या हुआ ला युखरीजुन, हुआ क्योंकि उसको हमने थर्ड रूट लेटर को हमने फतह देना है यहाँ पे. अच्छा, बट युखरीजन, ओके. हुआ ला युखरीजन, हुमा ला युखरीजानी, हुम ला युखरीजुन. वेरी गुड. किया ला तुखरीजन्ना, हुमा ला तुखरीजानी, हुन्ना ला युखरीजुन्नानी.
No, la no. la yukhrij yukhrij la yukhrij nani. Yes, la yukhrij nani. बस इसमें यही थोड़ा सा ट्रिकी है कि आपने सुकून देना है, ठीक है, थर्ड रूट लेटर को सुकून देना है और फिर उसके बाद नानी लगाना है उसके साथ. अंता ला तुख तुखरजन्ना अंतुमा तुखरिजानी अंतुम ला तुखरिजुन्ना. वेरी गुड. अंति ला तुखरिजिन्ना अंतुमा तुखरिजानी अंतुन्ना ला तुखरिजनानी. Very good. Very Ana, good. Ana la ukhrijanna. Nahnu la nukhrijanna. Very good. Kya translation hogi la ukhrijanna ki? Maine definitely exit karunga. Nikala hai? एग्जिट करूंगा, ठीक है, मैं डेफिनेटली जाऊंगा. जाने के खाराजा लाइक कहीं से निकलना, राइट, एग्जिट करना भी आ जाता है और इस सेंस में यूज होता है, ठीक है. सो डेफिनेटली नो डाउट, जरूर बा जरूर ये सब इसके ट्रांसलेशन में आ सकते हैं. ओके, फिर है नब्बा आ यू नब्बी यू, कौन सा बाब बनेगा? पहले तो मैं इसकी मैं वो कर रही हूँ, मैं इस फॉर्म नब्बा आ, अगर मैं कहती हूँ नब्बा आ, नब्बा आ, हाँ, नब्बा आ यू नब्बी यू, ठीक है, तो ये अल्लामा फैमिली वन वैसे बनता है वन में नबा आ यम्बी यू, मेरा नबा यम्बी यू, तो ये कौन सा बाप मेरा ख्याल दाराबा बनेगा, बट आई एम नॉट श्योर कि वो नबा यम्बी हुए या शोर, लेकिन ये बहरहाल दिस इज अल्लामा फैमिली, ठीक है. सो नब्बा आ यू नब्बी यू बनेगा अब, और इसका क्या मतलब होता है यू नब्बी यू? इन्फॉर्म करना, इन्फॉर्म करना, खबर देना, ठीक है. अच्छा, अब इसको कौन ट्राई करेगा? क्विकली, गो अहेड रेशमा. नो आई एम राबिया. हु इज दैट? राबिया. राबिया, या अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. जी गो अहेड राबिया. कहाँ बैठे हुए हो यार राबिया, आवाज नहीं आ रही, किसी कुएं से आ रही है? नहीं, हेडफोन से. ओके, आई रिमूव द हेडफोन. हेलो. जी जी, गो अहेड, नाउ इट्स बेटर अल्हम्दुलिल्लाह. ओके, हुआ ला युनब La yunabbi'a. La yunabbi. Yunab. No. Yunab. Huwa la yunabbi. Third letter kasra. Yunabbi. Hu. Yunabbi anna. Hi. Aha. Okay. La yunabbi anna. Ab dekhen ye yunabba likha hua hai na. इसके साथ एक तो यहाँ पे आप लाम लगा रही हैं, ठीक है, और यहाँ पे उन्होंने सकीला ऐड कर रहे हैं, और ये जो सिंगुलर वर्जन है इसमें दम्मा के बजाय आप यहाँ पे फतहा दे रही हैं. ओके, तो अब इसको पढ़ने क्या हुआ? ला युनबी अन्ना. वेरी गुड. ला युनबी अन्नी आनी अन युनब आनी उमा हो जाएगा. ला युनबी आनी, उसको लॉन्ग करेंगे ना. हुमा ला युनबी आनी हुम ला युनब
हमने हुआ वाला किया था सेम उसी तरीके से ये जाएगा अच्छा आप यहाँ पे लास्ट लेटर के ऊपर सुकून दे और फिर नानी लगाए ये प्लूरल वर्जन है ना प्लूरल या दमा अंतुम लतुनबी उन्ना अंति लतुनबी नो अंति पे क्या करना लतुनबी इन्ना वेरी गुड अंतुमा लतुनबी तुनबी आनि अंतिना वेरी गुड माशाल्लाह माशाल्लाह ब्यूटीफुली डन ठीक है इसकी ट्रांसलेशन किसी एक सेगा की कर दें आना अलबत्ता मैं जरूर खबर दूं काला या कुलू को मैं छोड़ रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा और ज्यादा ट्रिकी हो जाएगा राइट लेकिन आप लोगों को एक सेंस डिवेलप हो गई है कि कहाँ पे क्या करना है राइट कोई क्वेश्चन है तो बताएं मुझे कोई क्वेश्चन है किसी का या क्लियर है हर चीज क्लियर अच्छा, है चले अल्हम्दुलिल्लाह ओके व्हेन द ओरिजिनल अभी नेक्स्ट स्लाइड पे हम हैं व्हेन द ओरिजिनल एंड्स इन दम्मा तो वो हुआ ही अंता अना और नाहनु ये सब दम्मा पे ओरिजिनली एंड होते हैं राइट सो इट इज प्लेस्ड विद अ फथा व्हेन द नून इज एडेड ये हमने देख लिया अभी नाउ टेक अ लुक एट द फॉलोइंग एग्जांपल पे अटेंशन टू द फर्स्ट लेटर ऑफ द फेल एज वेल एज द लास्ट हरिका टू फिगर इट आउट द इंसेक्ट प्रोनाउन फॉर एग्जाम्पल ला नुखरिजन्नाकुम अब इसको पहले ब्रेक डाउन कर लें ये कुम तो हमें पता है कि वो उसका मफूल है राइट तो ये यहाँ तक हमारा फेल है नुखरिजन्ना अब मुझे बताएं कि कौन सा सीगा है ये नहनु नहनु है ठीक है सो और ये हो अगर इस रेगुलर वर्जन लें तो ये क्या होना चाहिए था नुखरिजू होना चाहिए था राइट सो नुखरी जू होना चाहिए था लेकिन उसके साथ नून सकीला लगा हुआ है राइट और ये शुरू में एम्फसाइज्ड लाम लगा हुआ है तो इसलिए अब जब भी हम नून सकीला उसके साथ किसी भी उसके साथ लगाएंगे स्पेशली हमारे फाइव इन योर पॉकेट वो फथा ले रहे हैं तो हमें ये इसको याद रखना है ठीक है सो इसीलिए ये ला नुखरी जन्ना है नॉट जुन्ना So, la nukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina. Ab ye lata'udunna. Antum ka sila hai usama. Antum ka ha, kaise pata hai? Damma ke wajah se dal par. Ek to damma hai, theek hai? Aur phir uske baad hum ye ta nazar aa raha hai.
हमें पता है कि अगर ये या हो जाए ता के बजाय तो फिर ये कौन सा सेगा हो जाएगा? होम, होम हो जाएगा. ठीक है, सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन होम एंड अंतु. और फिर वो जो हमें पता है कि हुन्ना और अंतुन्ना तो टोटली डिफरेंट है, वो तो नानी पे एंड हो रही है, राइट? तो वो इजीली हम उसको स्पॉट कर सकते हैं. अच्छा, अब इसकी ट्रांसलेशन कौन कोई ट्राई करेगा? ला नुखरिजन्नकुम मिन अर्दिना, सिर्फ इस पार्ट को करें. अलबत्ता हम जरूर बर जरूर निकालेंगे तुम सबको हमारे जमीन में से. एग्जैक्टली, ठीक है. सो डेफिनेटली नो डाउट अबाउट इट, वी विल एक्सपेल यू ऑल फ्रॉम आवर लैंड. ठीक है, अब ये कौन कह रहा है? ये जो जो लोग डिसबिलीवर थे, हाँ, ये प्रॉफिट को कहा करते थे, राइट? तो ये प्रॉफिट्स को कह रहे हैं कि हम तुम्हें हम अपनी जमीन से निकाल देंगे, एक्सपेल कर देंगे. और ये कौन सी सूरा? ये सूरत कहफ तो नहीं है, राइट? सूरह इब्राहिम है टीचर. सूरह इब्राहिम, सूरह इब्राहिम में है. तो ये डेफिनेटली फिर प्रॉफिट्स के को कहा जा रहा है, राइट? आयत नंबर 3. औ लतऊदुन्ना फी मिल्लतिना, ठीक है. वो कहते हैं या तो तुम वापस हमारे मिल्ला में आ जाओ, हमारे रिलीजन को दोबारा, क्योंकि तुम लोगों ने वो उनके अकॉर्डिंग तुम लोगों ने हमारे जो अबाउ अजदाद का दीन था उसको छोड़ दिया हुआ, राइट? और तुम अपने किसी नए दीन पे निकल गए हो, तो या तो तुम इस दीन पे वापस आ जाओ जो तुम्हारे अबाउ अजदाद का था, वरना क्या होगा कि हम डेफिनेटली नो डाउट अबाउट इट हम तुम्हें जो ना वो एक्सपेल करने वाले हैं अपने अर्थ से. बेसिकली दिस इज द आइडिया. तो अब यहाँ पे ला नुखर, इसको जरा आप इराब भी कर लेते हैं. कौन सी फैमिली बन रही है ये नुखरिजन? और जस्टिस का अगर हम रेगुलर लें नुखरिजू, कौन सा बाब है ये? असलमा फैमिली, ठीक है. कैसे पता चल रहा है कि ये असलमा फैमिली है? इसके तो जो साइन ऑफ मुदारिया है वो दम्मा के साथ स्टार्ट हो रहा है, दम्मा के साथ हो रहा है, ठीक है. अगर ये फैमिली वन होती तो अंता खाराजा या खुरुजू, कौन सा बाब बन रहा है? नसरा या शुरू. एग्जैक्टली, ठीक है. ये बाब नसरा बन रहा है, खाराजा या खुरुजू. फिर उसके बाद अखराजा युखरिजू, राइट? तो ये जो इसके नीचे यहाँ पे कसरा आ रहा है और ये जो दम्मा से स्टार्ट हो रहा है, ये हमें बता रहा है कि ये एक फैमिली है और ये असलमा फैमिली है, ठीक है. अखराजा युखरिजू. और खाराजा का क्या मतलब होता है? खाराजा या खुरुजू होगा कि खुद निकलना, मैं निकल जाऊंगा, मैं चला जाऊंगा यहाँ से, मैं एग्जिट कर जाऊंगा. लेकिन जब अखराजा फैमिली में आ रहा है, ये फैमिली असलमा के अंदर आ रहा है, तो इसका क्या मतलब हो जाएगा? निकालूंगा. हाँ, यानी एक्शन किसी और पे आ रहा है. तो खाराजा बेसिकली हम समझ सकते हैं कि ये लाजिम फैमिली वो है, फेल है यहाँ पे. लेकिन ये जो अखराजा है ना, यहाँ पे ये मुतद्दी हो गया. मुतद्दी क्या होता है? यानी किसी पे काम किया जा रहा है, राइट? सो अखराजा युखरिजू, यानी वी विल मेक श्योर कि हम तुमको यहाँ से निकाल दें. So they are becoming the cause, उनको वहां से अर्थ से निकालने की, राइट? तो ये असलमा फैमिली की काइंड ऑफ खसूस है कि ये कोई भी अगर लाजिम भी फैमिली होगी, लाजिम फेल होगा, तो उसको मुतद्दी बना देता है, ठीक है. तो वो खुद नहीं निकल रहे बल्कि निकाल रहे हैं किसी को, राइट? सीधा डिफरेंस मैं आप लोगों को डिफरेंस दिखाना चाह रही हूँ, सब चाह रही है ना? जी जी जी. सो ला, अब ये असलमा फैमिली होगी, ठीक है. अब इसको कैसे हम कह रहे हैं? ला यहाँ पे क्या है? लामुतौकीद, हम इसको कहेंगे लामुतौकीद, ठीक है. और फिर इसके लिए क्या यूज होगा टर्म? हमारे नुखरी जन्ना के लिए
फेलुन मुदारियुन मुअक्किदुन, ये फेल मुदारिय मौकिद है यानी बहुत ज्यादा एम्फेटिक है, भी नूनू सकीला, नूनू सकीला की वजह से, और उसका फाइलुहु कौन है, नहनु है. ठीक है, तो ये टर्म याद रखनी है. कोई रिपीट करेगा क्या इसको कहना? फेलुन मुदारियुन मुअक्किदुन बिनून बिनून सकीला फाइलुहु नहनु. Very good. One more time. Anyone else? Felun mudariun muakkidun binunu sakila failuhu nahnu. One more time. Felun mudariun muakkidun binun sakila failuhu nahnu. Very good. ठीक है, तो ये term को भी अच्छी तरह से memorize करना है, और this is how we are going to label it. So la nukhri janna, ये part हो गया. कुम जो है हमें पता है कि ये मफूलुन भी ही है. ठीक है, मिन अर्दुना क्या है? चार मफूल एमबीएस. अच्छा, अभी हम बात कर रहे थे ना मफूल की, कि एक मफूल है जो यानी तो जार मजरूर भी जो है ना बेसिकली होता मफूल है. अब यहाँ पे देखें, ये अखराजा के साथ मिन आ रहा है, किसी को कहीं से निकालने के लिए क्या होगा, मिन का हर्फ जर जरूर यूज होगा उसके साथ. तो ये बेसिकली होना, अगर ये फर्ज करें कि मीन उसके साथ अटैच नहीं है, उसके साथ मैरिड नहीं है ये अखराजा के साथ, तो फिर क्या होना चाहिए था? अर्दा. हम तुम्हें जरूर निकाल देंगे. कहाँ से निकालेंगे? हम अपने से, अपने लैंड से. तो ये बेसिकली अर्दा ना मफूल था, लेकिन वो अखराजा के साथ जो है वो मीन जरूर आएगा. राइट, जब हम बेसिकली किसी को कहीं से निकालने की बात करेंगे तो उसके साथ मीन जरूर आएगा. राइट, तो उसकी वजह से अब इसको हम लेबल किसका दे रहे हैं? हम उसको एमबीएफ का लेबल दे रहे हैं, बट एक्चुअली ये क्या है? मफूल है. दैट वाज द कॉन्सेप्ट जो हम बिगिनिंग में डिस्कस कर रहे थे. तो जब एरब करेंगे तो कैसे उसको बोलेंगे? एमबीएफ भी बोलेंगे उसको, क्योंकि यहाँ पे चर लगा हुआ है. राइट, तो हम उसको एमबीएफ का ही लेबल दे रहे हैं, लेकिन एज ए स्टूडेंट ऑफ अरेबिक हमें पता होना चाहिए कि ये क्यों एमबीएफ का लेबल ले रहा है, ये मफूल का क्यों नहीं ले रहा. क्योंकि हमने सीखा था अपने शुरू के लेसन्स में कि यानी बेसिकली ये डिटेल दे रहा है ना उसको, हम निकालेंगे कहाँ से निकालेंगे. जब हमने मफूल देखा था तो ये क्यों कहाँ कब कैसे, राइट, ये सारे मफूल हैं. तो हम निकालेंगे कहाँ से निकालेंगे? हमारी लैंड से. तो ये बेसिकली मफूल फी ही भी हो सकता है. राइट, क्योंकि ये जगह को वो स्पेसिफाई कर रहा है. लेकिन मीन की वजह से, क्योंकि अखराजा के साथ मीन जरूर आएगा जब हम किसी को एक्सपेल करने की बात करेंगे, तो उसकी वजह से अब ये एमबीएफ का लेबल ले रहा है, मफूल का लेबल नहीं ले रहा. ठीक है, ओके. फिर है आउ. अब ये आउ किस किस्म का हर्फ है? अतफ है. ठीक है, लाता उदुन्ना. सो आदा या उदु, कौन सा बाब बन रहा है ये? नासर यंसुरु. एग्जैक्टली, नासर यंसुरु. ठीक है, तो अब उसके साथ अब देख लें लाता उदुन्ना. तो ये दाल के ऊपर जो दम्मा है वो हमें बता रहा है कि ये प्लूरल का सीगा है. और फिर जब प्लूरल का सीगा तो अब हमें उसकी बिगेनिंग को चेक करना होगा. राइट, या है या ता है? प्लूरल का सीगा है, लेकिन ये मुजक्कर वाला है. राइट, क्योंकि मोनस वाला तो नानी पे एंड होगा. तो मुजक्कर वाला ये सीगा है, तो और वो ता हमें बता रहा है कि ये अंतुम है. ठीक है, सो और कैसे इसको लाम को अगेन हम कहेंगे ये लामु तौकीद है. अब तो उदुन्ना को कैसे लेबल करेंगे हम? फेलुन बिनुने सकीला फालहु अंतुम. वेरी गुड, वेरी गुड. ठीक है, सो लतउदुन्ना फी मिल्लतिना. ठीक है, हम डेफिनेटली you come back to religion. ठीक है, either you come back to religion
या फिर हम एक्सपेल करने लगे हैं तुम्हें. सो फी मिल्लाती ना, फी हर्फ जर हो गया, मिल्लाती इसम मजरूर हो गया, और मिल्लाती लाइट है, अल भी नहीं है उसके ऊपर, और उसके साथ अटैच प्रोनाउन है, राइट. सो इसम प्लस अटैच प्रोनाउन ऑलवेज इदाफा फ्रेगमेंट. तो ये पूरी कंस्ट्रक्शन जो है वो जार मजरूर प्लस इदाफा फ्रेगमेंट, क्या इसको लेबल देंगे हम? एम बी एफ वन. ठीक है, तो ये दिस इज हाउ वी कैन डू इट. नेक्स्ट वन है लातु नबी अन्नहुम बी अम्रिहिम हाजा. अब इसमें बताएं जरा, जो भी ये नूनू सकीला वाले जो होंगे ना, आपको जरा थोड़ा सा इनको आपको ब्रेक डाउन करना होगा. तो हुम को अभी छोड़ दें, ठीक है, लाम को भी अभी छोड़ दें, और फिर सिर्फ इसको पढ़ें, तू नबी अन्ना. क्या लग रहा है आपको? अंती. नो अन्ना. अंती. नहीं, अंती कैसे? वो तो थर्ड रूट लेटर का अंता. क्या या अंता है? तू नब्बे ऊ. तू नब्बे ऊ. नहीं, लिसन. और तू नब्बे ऊ. लिसन, आप जो कंफ्यूज हो रहे हैं मुझे समझ में आ गई है. नून जो है वो हमारा फा कलिमा है, राइट. बा जो है वो हमारा कलमा है, और थर्ड कलमा किधर है हमारा? हमजा है ये. हमजा. ओके. क्या आपने हमजा के रूट लेटर, हमजा के हरका को चेक करना है? आप क्या कर रही हैं? आप मिडल रूट लेटर को चेक वो कर रही हैं. वो तो आपको पता है अल्लामा यू अल्लीमु बनता है, राइट. राइट राइट. तो ये वो फैमिली है, राइट. तो इसलिए जरा थोड़ा सा अटेंशन पे करनी है कि देख रहे हो कि कहाँ पे है. अब यहाँ पे लातु नबी अन्ना, ये जो हमारे इसके ऊपर फतह है वो हमें क्या बता रहा है कि ये फाइव फिंगर पॉकेट वाला का कोई सिलसिला है, राइट. राइट. तो ये पे हिया और अंता बन जाएगा. हिया तो नहीं, क्योंकि अब फिर हम उसकी बिगेनिंग को चेक करेंगे, अनीता बिगेनिंग. तो ये जो ता है, या तो ये हिया का हो सकता है या अंता का हो सकता है. सॉरी, आप यही बोल रहे थे? जी जी जी. हाँ, तो या तो हिया होगा या अंता होगा, राइट. तो लातु नबी अन्ना हुम, अब इसको पढ़ें तो इसकी ट्रांसलेशन, अब हिया या अंता दोनों में से क्या है, इसको देखने के लिए हमें कॉन्टेक्स्ट उसका चेक करना पड़ेगा, ठीक है. लातु नबी अन्ना हुम डेफिनेटली यू और शी विल इन्फॉर्म देम, ठीक है, बी अमरिहिम अबाउट देयर अमर अबाउट द मैटर हाजा ऑफ दिस. इस मैटर के बारे में डेफिनेटली एक दिन आएगा कि तुम इनको इन्फॉर्म करोगे, राइट. अगर आप ये जाएं तो मेरा ख्याल है ये सूरत यूसुफ बन रही है, सूरत यूसुफ का है, राइट. तो यहाँ पे डाल दिया था. यस, एग्जैक्टली. तो यहाँ पे मुखातिब कौन है, किसको कहा जा रहा है? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से बात की जा रही है, जब उन्होंने उनको उनके भाइयों ने उनको कुएं में धकेल दिया था, तो वहां पे जो है ना वो अल्लाह ताला ने उनको रेवलेशन भेजी थी कि एक दिन आएगा तुम जरूर बजरूर इन लोगों को जो इन्होंने हरकत की है इसके बारे में इन्फॉर्म करोगे. किया था उन्होंने? जी एग्जैक्टली, राइट. एट द एग्जैक्टली उन्होंने सारी बताया था कि तुम लोगों ने मेरे साथ जो किया था, आई एम यूसुफ, और वो सरप्राइज थे. सो बेसिकली अब यहाँ पे देख रहे हैं लातु नबी अन्ना. सो ये जो है वो एक तो ता हमें बता रहा है कि ये अंता या हिया है, और फिर कॉन्टेक्स्ट हमें बता रहा है कि ये यू जो है ना यहाँ पे बन रहा है. और अच्छा, इसको अब करें जरा लेबल, जो है वो हमारा लामु तौकीद हो गया, राइट. और तू नबी अन्ना को कैसे करेंगे? मैं करूं टीचर? जी. फेली मुदारे मौकदे बनून सकीला फालहु अंता हुम. वेरी गुड. मफुले बही. वेरी गुड. बे अमरी, तो बी जो है हर्फ जर है, अमरी इसमें मजरूर है,
और फिर एम बी एफ हो जाएगा ये, फिर अमरी जो है मुदाफ है और हिम जो है फिर मुदाफ अले हो जाएगा, तो पूरा एम बी एफ हो जाएगा। आजा इसमें इशारा, तू इन्हें इस माजे की खबर इस हाल में देगा, जुमला फेलिया। एग्जैक्टली हाजा एंड पे क्यों आया, इसमें इशारा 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 किया जा रहा है उनको, यूसुफ अलैहि सलाम को कहा जा रहा है कि इशारा तो किया जा रहा है। देखें हम कह रहे हैं दिस मैटर ऑफ देयर्स, अब दिस क्या मतलब है, दिस मैटर का मतलब है कि ये हाजा किसको पॉइंट कर रहा है, अमर को पॉइंट कर रहा है, अमर को। तो ये कौन सी फ्रेगमेंट बन रही है, ये जो मुशार है मुशार इलाही मुशार, यस। सो हाजा इसमुल इशारा है उसका मुशार इलाही की अम्रहिम, और ये हमें याद रखना है जब हमने ये किया था इसम इशारा, कि जब भी पॉइंटर किसी इदाफा फ्रेगमेंट को पॉइंट कर रहा हो तो वो हमेशा पॉइंटर जो है वो एंड पे आता है। अच्छा जी, अम्री, ठीक है। तो ये होना तो ये चाहिए था ना, हाजा हाजा, और फिर उसके साथ अगर हम इसको पॉइंटर बनाने बना रहे हैं तो ये होना चाहिए था अल अम्री, राइट। अल लगेगा तो वो मुशारुन इलैही बनेगा ना, राइट राइट राइट। सो हाजल अम अमरू या अमरी जो भी हम उसको कहना चाहेंगे, राइट, अमरू होना चाहिए यहाँ पे रेगुलर उसमें फॉर्म में, तो हाजल अमरू, ठीक है। लेकिन क्योंकि यहाँ पे हम कह रहे हैं एक तो नब्बा के साथ जब न्यूज देनी होती है तो बा मस्ट आएगा, ठीक है, तो उसकी वजह से ये बा हर्फ जर आ रहा है। अब उसके बाद बा जब आ रहा है तो वो फिर अमरी बन रहा है, इसे मजरूर बन रहा है, राइट। और फिर अगर मैं अमरू हूम कह दू, ये होना चाहिए था हाजल अमरुहुम, राइट। लेकिन अब क्या प्रॉब्लम है इसमें, मैं अल लगाती हूँ तो ये इदाफा फ्रेगमेंट नहीं बन सकता, बन जाएगा ये अल अमरु को, मैं अमरुहुम जब मैं कह रही हूँ तो मैं इदाफा फ्रेगमेंट बनाना चाह रही हूँ, राइट। अमरुहुम तो वो अल की वजह से अब वो नहीं बन सकता, राइट। तो इसीलिए क्या किया कि वो हाजा को बाद में लेकर आए हैं, मुदाफ मुदाफ बनाने के लिए अगर है तो फिर हाजा बाद में आएगा, मुदाफ मुदाफ लेकर। Exactly. तो जब पॉइंटर कभी भी इदाफा फ्रेगमेंट को पॉइंट करे तो वो हमेशा हाजा आप देखेंगे कि वो बाद में आएगा। जैसे मिन आया वैसे ये बाबी ये अमरा होना चाहिए था बेसिकली, राइट। एग्जैक्टली यस, या ठीक है। तो वो उसके जब किसी को न्यूज़ देनी इनफॉर्म करना हो तो उसके साथ बा जो है ना वो मस्ट आएगा, तो उसी की वजह से अब ये फिर वो जार मजरूर बन गया। बट एक्चुअली अगर हम देखें तो डेफिनेटली यू विल इनफॉर्म देम, किस चीज के बारे में इन्फॉर्म करोगे, राइट, अमर के बारे में, तो ये अमरा होना चाहिए था, जय की वजह से अमरी हो गया ना। एग्जैक्टली तो बा उसको आना ही आना है नबियों के साथ, तो उस वजह से वो जार मजरूर बन गया। या ये हमने सीखा था इसको लॉन्ग टाइम अगो, हाजी हाँ, तो वही ना, इसीलिए मैं वो रिमाइंड करवा रही हूँ आप लोगों को, चीजें भूल जाते हैं हम। अच्छा ठीक है, ये हो गया इसकी ट्रांसलेशन, मोस्ट डेफिनेटली, राइट। तो और नो डाउट अबाउट इट, ये बस उसको याद रखना है। अच्छा, फेल नहीं भी मौकिद हो जाता है, राइट, उसमें भी सेम वही रूल अप्लाई होंगे, जस्ट उसके साथ आपको पता, जैसे हम रेगुलर फेल नहीं बनाते थे तो वही होगा, जैसे नासारा यंसुरु, राइट, नासारा क्या बनता है, यंसुरु,
और अब इसको वहां पे हम अंता के सीगे में लेके जाएंगे तो क्या बन जाएगा? तंसुरन। अच्छा तंसुरन। तो ये तंसुरु बन जाएगा, राइट? सो तंसुरु, अब इसके साथ ला लगा दें, ला नाहिया, तो क्या बन जाएगा? ला तंसुर। ला तंसुर होना चाहिए था, राइट? ला तंसुर। अब ला तंसुर और उसके साथ आप नूनू सकीला लगा दें, राइट? तो अब नहीं प्रोनाउंस कर सकते ना हम, तो उसकी वजह से क्या होगा, क्या हम इसको सुकून के बजाय फथाई देंगे, ठीक है? तो अंता हो जाएगा ला तन सुरन, राइट? और अंती हो जाएगा ला तन सुरिन, और फिर अंतुमा ला तन सुर, ला तन सुरानी। ये यहाँ पे सुकून, इट्स सपोज्ड टू बी सुकून और फथा, मुझे तो लग रहा सुकून होना चाहिए यहाँ पे। ला सुकून होगा, सुकून होगा तो फिर उसका वो रूट गायब हो जाएगा। ला तंसुरानी, ला तंसुरानी, हमने यहाँ पे क्या था इसमें, या एग्जैक्टली सुकून के साथ तो हम उसको प्रोनाउंस ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है? तो ला तंसुरानी और अंतुमा बेसिकली जाहिर है वो देखो ना लुक लाइक सेम। फिर उसके बाद अंतुम और अंतुन्ना, अंतुम सेम वही आइडिया है कि हमने उसके थर्ड रूट लेटर को दमा देना, तो ये बन जाएगा ला तंसु रुन्ना, और अंतुन्ना ला तंसुर नानी, ठीक है? जस्ट बेसिकली हम उसके साथ ला लगा रहे हैं और बाकी मोस्ट लाइकली वो उसी तरह से रेगुलर उसकी तरह से ही हो रहा है, राइट? बेटा ये सिर्फ तमीरे हाजिर के साथ आएंगे ना ये? जी जमीर हाजिर के साथ आएंगे ना? हाँ ये फेल नहीं कर रहे हैं ना, अमर और नहीं जो है वो हाजिर के साथ। या थैंक यू, शुक्रिया। लेकिन हाउ यू विल डिफरेंशिएट कि इट इज जस्ट मदारे है या अमर है, बिकॉज़ नाउ यू कैन नॉट सी तंसुरन्ना, ला की वजह से डिफरेंशिएट कर सकते हैं प्रॉब्ली। एग्जैक्टली ला की वजह ये जो है वो बेसिकली ला नहीं है, राइट? सही। अच्छा फिर उसके बाद वला तहसबन अल्लाह गाफिलन अम्मा यामलु यामलु ज़ालिमूना, ठीक है? क्या इसकी ट्रांसलेशन होगी? वला एंड नॉट, तहसबन्ना यू शुड थिंक, अब ये यू भी हो सकता है या भी हो सकता है, राइट? लेकिन यहाँ पे हिया कोई सीन हमें नजर नहीं आ रहा कि आके कोई हिया का वो है, तो बेसिकली हमारा माइंड जो है वो यू की तरफ जाना चाहिए। वला तहसबन्ना, अब यहाँ पे इसकी ट्रांसलेशन जब ये ला नाहिया आ जाए और नूनू सकीला आ जाए तो डोंट यू डेयर के मीनिंग में आएगा, ठीक है? डोंट यू डेयर थिंक, तुमने ये सोच कोशिश भी नहीं करनी ये सोचने की लाता सबन अल्लाह के अल्लाह सुबहान ताला गाफिलन गाफिल हैं अम्मा फ्रॉम व्हाट यामलू दे डू सॉरी ही डज यामलु ज़ालिमूना अनवेयर ऑफ द लाइक ये ज़ालिमूना बेसिकली द आउटसाइड डूअर है ना जो ज़ालिम और ये रॉन्ग डूअर्स करते हैं। So don't you dare think Allah subhanahu wa ta'ala ghafil hain jo ye zalim log kar rahe hain, right? Yahan pe hona chahiye tha don't you dare think that Allah is unaware of the deeds, hum keh sakte hain, right? Deeds, लेकिन फिर वो डीड ऑफ रॉन्ग डूअर्स तो वो फिर वो इदाफा की तरह से ट्रांसलेशन बनेगी उसकी, राइट? और वो इदाफा तो नहीं हो सकता फेल और फाइल, राइट? तो इस वजह से ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, बट यू गॉट द आइडिया, राइट?
तो रॉन्ग डूअर के जो भी वो काम कर रहे हैं, जो भी एक्शन कर रहे हैं, अल्लाह सुब्हान ताला इज नॉट अनअवेयर ऑफ इट. ठीक है, तो इसको आप कैसे करेंगे? हम इसको ला को कहेंगे कि ये ला नाहिया है, और तहसा बनना फेलुन मुदारियन मुअक्किदुन बिनुनु सकीला फाइलुहु अंता, राइट. और द वर्ड अल्लाह इज मफूलुन भी, वाफिलन इज अनदर मफूलुन भी, बिकॉज हासिबा यासबु जो है वो दो फूलेगा. फिर अम्मा, अम्मा मान प्लस मान, सॉरी ये मैं करूं उस तरह अम्मा या मालूम तालीम होना या ओके अम्मा इसमें अन प्लस माँ है तो इसमें मौसूल है और अन आके चार मजरूर फ्रेगमेंट दोनों तो माँ का इस मौसूल और उसका सिला हो जाएगा या मालू जालिमुना तो फिर या मालूना जालिमुना या हो जाएगा फिर इसमें फेलिया ये हो जाएगा या मलु फेल मुदारिया फाइल हो हुआ इसका आउटसाइड वर्ड होगा अजालिमुना. हेलो हेलो या वी कैन हियर यू बट हां जी हां जी आवाज आ रही है आपको. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I don't know what's the problem today. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ji ab aapki awaaz aa rahi. Haan ji. Amma. Haan ji, amma ke the hum. Amma ke combination an aur ma ka. To ma ke isme mausula hai jiska sila hoga. Very good. These wrongdoers do, Allah subhanahu wa ta'ala is not unaware of it. Right? So, an jo hai wo hamara harf jar ho gaya aur uska ma ya'malu zalimuna basically ye hamara sila ho gaya aur they are one bucket so ye ja rahe hain hamari MBF ki category mein. Right? Haan ji. हेलो हाँ उस्ताद अल्हम्दुलिल्लाह ओके ओके ठीक है चलें अल्हम्दुलिल्लाह ये भी हो गया फिर उसके बाद नेक्स्ट है टाइम हमारा खासा हो गया हुआ है तो या तो हम इसको नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू रखें लेकिन आप लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे मैंने लास्ट में कुछ वर्ब्स कुछ अफाल जो हैं वो रखे हैं आप इसको नूनू सकीला की यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे नफाल के साथ ठीक है और वट एवर स्लाइड्स आर रिमेनिंग आप उसको ट्राई ज़रूर करोगे लेकिन हम फिर इकट्ठे एज ए क्लास भी उनको कर लेंगे तो हम नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह इसी लेसन को कंटिन्यू करेंगे
जी जी ठीक है, तो इंशाल्लाह यहाँ पे एंड कर लेते हैं अपनी क्लास का. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بآيات وذكر الحكيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك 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 ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.